हेलो फ्रेंड, वेलकम टू स्टडी अड्डा। स्टडी अड्डा में आपका स्वागत है। मैं अतुल सिंह। आइए दोस्तों, शुरू करते हैं आज बायोलॉजी पार्ट 6। आज का पहला क्वेश्चन, पहला सफल हृदय प्रत्यारोपण किसने किया था? तो दोस्तों ये किया गया था CN बर्नार्ड के द्वारा। जी हाँ दोस्तों, पहला सफल हृदय प्रत्यारोपण CN बर्नार्ड ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिल का दौरा किस कारण होता है? तो दोस्तों हृदय में जब रक्त की आपूर्ति में कमी हो जाती है तब होता है दिल का दौरा। जी हाँ दोस्तों, हृदय की मांसपेशियों को कम रक्त पहुंचने या बिल्कुल भी रक्त न पहुंचने की वजह से ही दिल का दौरा पड़ता है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि सेक्स हार्मोन्स का स्राव करती है? तो दोस्तों वो हमारी ग्रंथि है एड्रीनल ग्रंथि। जी हाँ दोस्तों, अधिवृक्क यानी कि एड्रीनल वृक्कों के जो अग्र सिरों पर टोपी के आकार की एक संरचना होती है। इसके दो भाग होते हैं, कार्टेक्स और मेडुला। दोस्तों कार्टेक्स के लगभग 30 हार्मोन्सों में से एस्ट्रोजेंस आदि लिंग हार्मोन्स प्रमुख हैं। तो एड्रीनल ग्रंथि सेक्स हार्मोन्स का स्राव करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दुग्धजनक हार्मोन का स्राव कहाँ पर होता है? तो दोस्तों ये होता है हमारे पीयूष ग्रंथि में। जी हाँ दोस्तों, पीयूष ग्रंथि में ही हमारे दुग्धजनक हार्मोन का स्राव होता है। और दोस्तों दुग्धजनक हार्मोन दुग्ध ग्रंथियों को दुग्ध के स्राव के लिए उत्तेजित करती रहती हैं। तो राइट आंसर होगा पीयूष ग्रंथि। नेक्स्ट, पीयूष ग्रंथि शरीर में किस स्थान पर स्थित होती है? तो दोस्तों स्थित होती है मस्तिष्क के आधार में। दोस्तों एक और बात, पीयूष को हम मास्टर ग्रंथि के नाम से जानते हैं। पीयूष ग्रंथि को हम मास्टर ग्रंथि भी कहते हैं। तो पीयूष ग्रंथि शरीर में मस्तिष्क के आधार में जो है कि स्थित होती है, कहलाती है क्या? मास्टर ग्रंथि। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि वृद्धि हार्मोन का रिसाव करती है? तो दोस्तों ये हमारा होता है निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि वृद्धि हार्मोन का रिसाव करती है? तो दोस्तों वो हमारा होता है पीयूष ग्रंथि। जी हाँ दोस्तों, पीयूष ग्रंथि द्वारा सोमेटोट्रोपिन नामक वृद्धि हार्मोन का स्रावण होता है। और दोस्तों बाल्यावस्था में इसके अल्प स्राव से शरीर की जो वृद्धि होती है वो कुंठित हो जाती है या फिर रुक जाती है। तो कौन सी ग्रंथि वृद्धि हार्मोन का रिसाव करती है? तो हो जाएगा पीयूष ग्रंथि। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से वह ग्रंथि कौन सी है जो शरीर का ताप अस्थायी रखती है? तो दोस्तों शरीर के ताप को अस्थायी रखने वाली हाइपोथैलेमस होती है। जी हाँ दोस्तों, पीयूष ग्रंथि मैंने आपको बताया कि इसे मास्टर ग्रंथि भी कहते हैं। और हाइपोथैलेमस ग्रंथि, दोस्तों पीयूष ग्रंथि को हम मास्टर ग्रंथि कहते हैं और हाइपोथैलेमस जो ग्रंथि होती है वो पीयूष ग्रंथि के लिए भी मास्टर का काम करती है। और यह शरीर ताप, भूख प्यास, लैंगिक आचरण और शरीर की सुरक्षा आदि का नियंत्रण करती है। तो शरीर का ताप अस्थायी रखने वाला हो जाएगा हाइपोथैलेमस। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा दोनों बहिस्रावी ग्रंथि और अंतःस्रावी ग्रंथि के रूप में व्यवहार नहीं करता है? तो दोस्तों जो पीयूष ग्रंथि होती है वो बहिस्रावी और अंतःस्रावी ग्रंथि दोनों के रूप में व्यवहार नहीं करती, बल्कि किसके रूप में करती है? तो पीयूष ग्रंथि शरीर की जो सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि है और इस ग्रंथि के हार्मोन अन्य अंतःस्रावी ग्रंथियों को नियंत्रित करते हैं, जबकि बहिस्रावी ग्रंथियों को नहीं। तो राइट आंसर हो जाएगा पीयूष। नेक्स्ट, मानव शरीर की सबसे बड़ी मिश्रित ग्रंथि कौन सी है? तो दोस्तों वो होता है हमारा अग्न्याशय। जी हाँ दोस्तों, मानव शरीर की सबसे बड़ी मिश्रित ग्रंथि अग्न्याशय। यह उदर गुहा में अमाशय के पीछे स्थित लगभग 15 सेंटीमीटर लंबी गुलाबी रंग की मिश्रित ग्रंथि होती है। तो राइट आंसर हो जाएगा अग्न्याशय। नेक्स्ट, स्तनपायी में सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है? दोस्तों स्तनपाइयों में सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत होती है और सबसे बड़ा जो आंतरिक अंग है वो भी यकृत ही होता है। दोस्तों अग्न्याशय जो होता है, ये आपका अग्न्याशय, वह स्तनपायी में पाए जाने वाली दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि है और पहला कौन सा है? यकृत। नेक्स्ट, जब कोई एकल जीन एक से अधिक लक्षण की अभिव्यक्ति
नियंत्रित करता है तो इसको किस प्रकार कहा जाता है? तो दोस्तों ये कहलाता है हमारा बहुप्रभावी। जी हाँ दोस्तों, जब कोई एकल जीन एक से अधिक लक्षण की अभिव्यक्ति नियंत्रित करता है तो इसको हम बहुप्रभावी या फिर प्लियोट्रॉपिक कहते हैं। तो राइट आंसर होगा बहुप्रभावी। नेक्स्ट, इंसुलिन का आविष्कार किसने किया? तो दोस्तों ये किया गया था एफ बेटिंग के द्वारा। जी हाँ दोस्तों, अगर इसके आविष्कार की बात करें तो सर्वप्रथम बेटिंग और बेस्ट ने इसका आविष्कार किया था। कब? तो वो हो जाएगा 1932 में। इसका जो काम है वो रुधिर में यानी कि ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा को सामान्य बनाए रखना है। तो इंसुलिन का आविष्कार किसने किया? तो हो जाएगा एफ बेटिंग ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किन कोशिकाओं से इंसुलिन का रिसाव होता है? तो दोस्तों इंसुलिन का रिसाव होता है बीटा कोशिकाओं से। जी हाँ दोस्तों, इंसुलिन एक हार्मोन है जिसका जो उत्पादन है या स्रावण वो अग्न्याशय में स्थित लैंगर हेयर्स की द्वीपिकाओं की बीटा कोशिकाओं द्वारा होता है। और दोस्तों अगर इसकी कमी हो जाती है, इंसुलिन की जब कमी होती है बॉडी में या ब्लड में हमारे, तो डायबिटीज़ नामक रोग होता है। डायबिटीज़ आपने काफ़ी सुना होगा, काफ़ी फेमस है। तो डायबिटीज़ जो रोग है वो इंसुलिन की कमी से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हार्मोन के रूप में कार्य करने वाले प्रोटीन का उदाहरण बताइए। दोस्तों हार्मोन के रूप में कार्य करने वाला जो प्रोटीन है वो हमारा होता है ऑक्सीटोसिन। इसका एक उदाहरण हमारा है ऑक्सीटोसिन। जी हाँ दोस्तों, ऑक्सीटोसिन एक स्तनपायी हार्मोन के रूप में कार्य करने वाला प्रोटीन है। ऑक्सीटोसिन हार्मोन संबंधी कार्य जैसे स्तनपान, प्रसव काल यानी कि डिलीवरी के टाइम में गर्भाशय ग्रीवा और योनि के फैलाव, मातृत्व गुणों के विकास में इसका जो है कि योगदान होता है। तो हार्मोन के रूप में कार्य करने वाले प्रोटीन का उदाहरण तो हो जाएगा ऑक्सीटोसिन। नेक्स्ट, जानवरों की एक जाति द्वारा उसी जाति के अन्य सदस्यों को आकर्षित करने के लिए मोचित किए जाने वाले रासायनिक द्रव्य कौन से हैं? दोस्तों वो हमारा है फेरोमोन। जी हाँ दोस्तों, फेरोमोन एक गंधयुक्त वाष्पशील जो है वसी अम्ल होता है जिनके हवा में उड़ते गंध संवेदना के कारण ही जो उस जाति के अन्य सदस्य होते हैं वो प्रभावित होते हैं यानी कि खिंचे आते हैं। तो कुछ जीव जो होते हैं वो बोम्बिकोल या जेप्लूर नामक फेरोमोन्स भी मुक्त करते हैं। तो फेरोमोन क्या है? यह जानवरों की एक जाति द्वारा उसी जाति के अन्य सदस्यों को आकर्षित करने के लिए छोड़ा जाने वाला रासायनिक द्रव्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव शरीर में कौन सी ग्रंथि है जिसका संबंध शरीर की उत्तेजना से है? दोस्तों मैंने पिछले क्वेश्चन में बताया था सेक्स हार्मोन जो स्रावित करता है अधिभृक यानी कि एड्रीनल ग्रंथि। दोस्तों एड्रीनल से एड्रीनलिन और नॉर एड्रीनलिन नामक हार्मोन निकलते हैं जो शरीर को उत्तेजित करते हैं। इसे हम संघर्ष या पलायन हार्मोन्स भी कहते हैं। तो राइट आंसर होगा अधिभृक या एड्रीनल। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस हार्मोन को आपातकालीन हार्मोन कहते हैं? आपातकालीन हार्मोन, तो दोस्तों वो भी हमारा कहलाता है एड्रेनालिन। दोस्तों जब शरीर तनाव की स्थिति में हो, जैसे डर हो, क्रोध हो, अपमान हो, पीड़ा हो, तब एड्रेनल हार्मोन का जो है स्रावण होता है। दोस्तों आपातकालीन परिस्थितियों में यह शरीर को सामान्य अवस्था में लाने में सहायता करता है, इसीलिए हम इसे जीवन रक्षक हार्मोन भी कहते हैं। जीवन रक्षक हार्मोन तो आपातकालिक हार्मोन कहलाता है एड्रेनलिन, जिससे हम जीवन रक्षक हार्मोन भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, यह नरलिंग हार्मोन है कौन सा? तो दोस्तों इसमें है ये हमारा टेस्टोस्टेरॉन। जी हाँ दोस्तों, नरलिंग हार्मोन को एड्रोजन के नाम से भी जाना जाता है, लेकिन मुख्य नरलिंग हार्मोन को जो है टेस्टोस्टेरॉन कहते हैं। इसके अतिरिक्त नर हार्मोन को डिहाइड्रो टेस्टोस्टेरॉन भी कहते हैं। तो राइट आंसर होगा टेस्टोस्टेरॉन। नेक्स्ट क्वेश्चन, कार्पस ल्यूटियस क्या स्रावित करता है? दोस्तों हमारा हो जाएगा प्रोजेस्टेरॉन। जी हाँ दोस्तों, कार्पस ल्यूटियम महिलाओं में गर्भावस्था को बनाए रखने के लिए बहुत ही जरूरी होता है, आवश्यक होता है। और दोस्तों यह प्रोजेस्टेरॉन नामक हार्मोन को स्रावित करता है। तो कार्पस ल्यूटियम
तो हो जाएगा प्रोजेस्टेरॉन। नेक्स्ट, ग्रेव का रोग किस कारण से होता है? दोस्तों थायराइड की अति सक्रियता से जो है कि ग्रेव का रोग होता है। दोस्तों थायराइड ग्रंथि के द्वारा जब अत्यधिक मात्रा में थायराइड हार्मोन का स्रावण होता है तब यह रोग होता है। थायराइड हार्मोन के इस अत्यधिक स्रावण को हम हाइपरथायराइडिज्म कहते हैं। तो ग्रेव का रोग तो हो जाएगा थायराइड की अति सक्रियता के कारण। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक करें, कमेंट करें और शेयर जरूर करें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आने वाले नए नए वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।